अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाते शरीफ करीमा ने समय आप अल्लाह के करियो के शरीफ करीमा पेश किया। अल्लाहुम्म सल्ली अला नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलाम या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम जाएंगे। ईद मिलाद उन नबी
Allah
Oh,
اللهم صل على سيدنا حبيبنا مولانا محمد में सलामे शौक के ना
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بادائے توحید کے مدبانوں شمعِ رسالت کے پروانوں غوث و خواجہ و رضا کے چاہنے والوں اولیاء امت کے جانے داروں آئیے کچھ عرض معروضات پیش کرنے سے پہلے آقا نامدار مدینے کے تاجدار ہم غریبوں کے غم گسار یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں میں جس انداز میں درود مبارک پڑھاؤں آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں پڑھیا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود اور رزق خدا کھایا کیا فرمان حق تالا کیا رزق خدا کھایا کیا فرمان حق تالا کیا شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کروڑوں احسان ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر فضل ہوا کہ ہم اور آپ آج ایسی محفلوں میں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی بابرکت اور فضیلت والی محفل میں بار بار بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے پیارے آقا تسلیم کے پیارے دیوانوں جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ یہ ہفتہ واری سنی اجتماع ہر جمعہ بعد نماز مغرب گھروں میں سجائی جاتا ہے کسی نہ کسی کے گھر پر تو آج میں اس محفل کی کچھ فضیلتیں بتاؤں گا یعنی سجانے والوں کے لیے کیا انعام ہے کیا فضیلتیں ہیں یہ بتانا چاہوں گا اس سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس محفل کے لیے دعوت دینے کے لیے ہر کوئی دائی بنے ہر کوئی دعوت دے کیونکہ اس کی فضیلت میں آج آپ حضرات کو بتاؤں میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں آج کے اس دور حاضر میں اس پرفتن دور میں ایسی محفلیں ایسی محفلوں میں جب ہم آتے ہیں تو ہمارا دل بہت خوش ہوتا ہے کیونکہ یہ محفل سکینہ والی محفل ہے اللہ کی رحمت والی رحمت برسنے والی محفل ہے اللہ کا فضل والا محفل ہے کیونکہ شاعر کہتا ہے محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیارے دیوانوں تو آج ہم اور آپ یہاں پر ایسے ہی نہیں آئے بلکہ اللہ کا ہم پر فضل ہوا احسان ہوا تب ہم آپ یہاں پر آئے ہیں تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیارے دیوانوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث پاک ہے من سنتا سنتا حسنا فی الاسلام حدیث پاک من سنتا سنتا حسنا فی الاسلام یعنی دین
कोई ऐसी चीज राइज करे, कोई अच्छी चीज राइज करे, ऐजाद करे, तो उस ऐजाद करने वालों को उस महफिल में जितने हजरात आएंगे, उस महफिल में जितने हजरात शरीक होंगे, उस महफिल में जो अकेला अकेला सवाब करेगा, तन्हा तन्हा, मिसाल के तौर पर यहाँ पर 15-20 आदमी या 12-13 आदमी है, ये 12-13 आदमी को जो फर्दन फर्दन अकेला अकेला जो नेकियां मिलेगी, वो सारी नेकियां इकट्ठा होकर के जिन्होंने इस महफिल को इनकाद किया, जिन्होंने इस महफिल का ऐजाद किया, जिन्होंने इस महफिल को बुलाया, इस महफिल के लिए उन सब का सवाब उसको मिलेगा इकट्ठा। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम की प्यारे ईमान, जिन्होंने भी ऐसी महफिलों का घरों में इनकाद करते हैं, तो सारे लोगों के बराबर उस साहेब खाना को नेकियां मिलती है, क्योंकि ये हदीस पाक है, क्योंकि ये महफिल का इजाद भी कुछ दिन पहले या कुछ साल पहले नहीं था, कुछ लोगों ने मेहनत किया, कुछ लोगों ने मेहनत की, फिर इस महफिल का इजाद किया कि घर घर हम इज्तिमा करेंगे या कहीं भी इज्तिमा करेंगे। तो जिन्होंने भी इस महफिल को इजाद किया है दिन में, तो उसको जब तक ये महफिल जारी रहेगा उस हजरात को सवाब मिलता रहेगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम के प्यारे दीवानों, तो ऐसी महफिलों में आने की कोशिश भी करें और अपने घरों में भी बरकत के लिए, नेकी के लिए महफिल को सजाएं, दुनिया वालों को दिखाने के लिए अल्लाह उसके रसूल को राजी करने के लिए। मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम के प्यारे दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा व कूदुहन नास वल हिजारा, ए ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, वो जहन्नम जो ईंधन है आदमी और पत्थर का। यह आयत हमें यह कहती है, यह आयत हमें यह बता रही है कि घर में जो जिम्मेदार है, जो घर में जिम्मेदार है, मिसाल के तौर पर घर में अगर बाप है तो सारे बच्चों का, अपने अहलो अयाल का वो जिम्मेदार है, वो जिम्मेदार है, वो उसकी परवरिश कैसे करता है, अच्छा अंदाज में करता है, या फिर उसके सामने उसके बच्चे गुनाह कर रहे होंगे, या उसकी बीवी उसके सामने नमाज छोड़ रहा होता है, या उसका घर इस्लामी जैसा माहौल नहीं है, तो कल कयामत के दिन उससे पूछताछ होगी। हदीसे पाक है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, कुल्लुकुम मसूलुन कुल्लुकुम राइन अन रईयतिही, तुम में से हर एक निगहबान है, तुम में से हर एक जिम्मेदार है, तुम में से हर एक निगहबान है, तुम में से हर एक से कल कयामत के दिन पूछताछ होगी, यानी हर जिम्मेदार शख्स से उसके नीचे वालों के हवाले से पूछताछ होगी। मिसाल के तौर पर बाप है तो बाप से उनके बेटे के हवाले से, उसके बड़े बेटे, उसके छोटे बेटे, उसकी बीवी, उसकी बेटियां, जितने भी उससे छोटे हैं उनके हवाले से उनके बाप से पूछताछ होगी कि तुमने उनकी परवरिश किस तरह की। अगर बाप अपने बच्चों की अच्छी तरीके से परवरिश किया, इस्लामी माहौल बनाया, बच्चों को इल्म दीन सिखाया, बच्चों को नमाज पढ़ने से नमाज पढ़ने की रब्बत डाली, तो ऐसे माँ बाप के लिए कल कयामत के दिन जन्नत होगा। अगर वही माँ बाप अपने बच्चों की अच्छी तरीके से परवरिश नहीं की, अपनी जिंदगी भी इधर उधर गुजार दिया, तो जहन्नम के बायस बनेंगे। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम के प्यारे दीवानों, मैं ये बताने आया था कि हर एक जिम्मेदार है, हर एक से उनके नीचे वालों के हवाले से पूछताछ होगी। शोहर है तो उसकी बीवी के हवाले से उससे पूछा जाएगा, बड़ा भाई है छोटे भाई के हवाले से पूछा जाएगा, इसी तरीके से गांव का इमाम है तो इमाम से उनके मुक्तदी के हवाले से पूछा जाएगा, अगर उन्होंने अपने मुक्तदी को गुनाह करते हुए देखा और ना रोका तो उससे उसको पूछा जाएगा, और अगर गांव का कोई बड़ा आदमी है, प्रधान है, गांव का जिम्मेदार है, अगर उन्होंने उनके अंदर ताकत है रोकने की, अगर उसने नहीं रोका, उसके पास नहीं गया, उसको दावत नहीं दी, तो कल कयामत के दिन उसे पूछा जाएगा। तो हर जिम्मेदार से उसके छोटे के हवाले से पूछा जाएगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम के प्यारे दीवानों, हम अपना जायजा लें,
कि हम क्या कर रहे हैं, हम अपने छोटे के हवाले से फिक्र कर रहे हैं, क्या हम अपनी जिंदगी अल्लाह उसके रसूल की रजा के खातिर अल्लाह उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक बसर कर रहे हैं या नहीं। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, यानी हर सरपरस्त से उसके रियाया के हवाले से पूछा जाएगा। तो हम जिसके जिम्मेदार हैं, अगर बड़ा भाई है तो छोटे भाई के जिम्मेदार हैं, अगर बाप हैं तो औलाद के जिम्मेदार हैं, समझ रहे ना। तो हम अपना जायजा लें कि हम अपनी जिंदगी कैसे बसर कर रहे हैं। अगर हम अपनी जिंदगी अच्छी तरीके से बसर कर रहे हैं, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक कर रहे हैं, तभी हम अपने बच्चों का इस्लाह कर सकते हैं, वरना हम नहीं कर सकते। औलाद भी दो तरीके के होते हैं, औलाद भी दो तरीके के हैं। औलाद में बेटा और बेटी, बेटी जो है अल्लाह की रहमत है, बेटा भी अल्लाह का रहमत है, लेकिन रहमत में फर्क है। किताबों में आया है कि बेटी जब पैदा होती है तो अल्लाह तबारक व तआला नौ रहमतें नाजिल फरमाता है, नौ रहमतें, और बेटा सिर्फ एक रहमत लेकर आता है। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अब बेटी की बात आ गई तो मैं आप हजरात को बता दूं, हदीस पाक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मौके पर फरमाते हैं कि जिनके घर में तीन बेटियां हो और वो उसकी अच्छी तरीके से परवरिश करे, परवरिश का मामला है, परवरिश अच्छे नहीं कर सवाब नहीं मिलेगा, वो अच्छी तरीके से उसकी परवरिश करे और फिर उसका शादी करा दे अच्छे माहौल में, अच्छा लड़का देख करके, तो कल कयामत के दिन वो जन्नत में जाएगा। एक शख्स खड़े हुए कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी दो बेटियां हो, तो कहा कि अगर वो भी अच्छी तरीके से परवरिश करे और फिर उसका शादी ब्याह करा दे अच्छे घराने में, तो कल कयामत के दिन वो भी जन्नत में जाएगा। फिर एक सहाबी खड़े हो गए, कहने लगे या रसूलल्लाह, जिसकी दो बेटी ना हो, तीन बेटी ना हो, एक ही बेटी हो, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर एक ही बेटी हो, अगर उसकी वो अच्छी तरीके से परवरिश करे और अच्छे घराने में शादी करा दे, तो कल कयामत के दिन वो भी जन्नत में जाएगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, यहां दरअसल बात है परवरिश की। तीन बेटी है, अगर उसने अच्छी तरीके से परवरिश नहीं किया और शादी ब्याह जैसे तैसे करा दिया, तो जन्नत में जाने का बायस नहीं बन सकता, अच्छी परवरिश करनी चाहिए। और दयूस के हवाले से आपने सुना होगा, दयूस, ये दयूस जो अरबी लफ्ज है, मैं इस हवाले से आप हजरात को बताऊं कि दयूस कौन है, दयूस कौन है। तो दयूस वो शख्स है जो अपने औलाद को गुनाह करते हुए देखा, अपने औलाद को गुनाह करते हुए देखे, अपने जवान बेटी को बेपर्दा बाहर जाते हुए देखा, अपनी जवान बेटी को सर के बाल खुले हुए छत के ऊपर जाते हुए देखा, अपने बच्चों को नमाज छोड़ते हुए देखा और कुछ नहीं बोला, अपने बीवी को नमाज छोड़ते हुए देखा और कुछ नहीं कहा, घर में गुनाह होते हुए देखा, टीवी सीरियल देखते हुए देखा, गाना सुनते हुए देखा, लेकिन बाप कुछ नहीं कहा। ऐसे औलाद, ऐसे बाप को दयूस कहा जाता है, और दयूस का ठिकाना जहन्नम है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो ऐसा ना बने। हमारे सामने अगर हमारा औलाद अगर गुनाह कर रहा है, नमाज छोड़ रहा है, तो हम उसके ऊपर सख्ती करें, हुक्म है, क्योंकि हर एक निगहबान है, हर कोई जिम्मेदार है, तो हम अपनी जिम्मेदारी निभाएं। हम यूं ही दुनिया में नहीं आ गए, अल्लाह तबारक व तआला का मकसद है। हमने बार बार यह आयत मैं आप हजरात को सुनाता हूँ, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें यूं ही पैदा नहीं किया, बल्कि अल्लाह ने हमें इबादत के लिए पैदा किया, अल्लाह ने हमें इबादत के लिए पैदा किया, और इबादत में सबसे अफजल इबादत क्या है, नमाज है ना, नमाज। नमाज के हवाले से हमें हर हफ्ता बोलना चाहिए, क्योंकि नमाज के हवाले से यहां सुनते हैं फिर वहां जाकर बोल जाते हैं, फिर नमाज ही नहीं पढ़ते,
शिकायत है कुछ लोगों का। तो मेरे प्यारे आका सलातो तस्लीम के प्यारे दीवानों, नमाज अफजुल इबादत है। नमाज किसी हाल में माफ नहीं है, नमाज किसी हाल में माफ नहीं है। और कब्र में जब हम जाएंगे ना कब्र में, तो हदीस पाक है हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कब्र में सबसे पहली चीज जिसका सवाल होगा वो नमाज है। नमाज के हवाले से हमें पूछा जाएगा, अगर हम नमाज के हवाले से जवाब नहीं दे पाए, हम नमाज नहीं पढ़े, तो फिर वहीं से हमारा अंजाम क्या होगा। सीधे शायर कहते हैं, रिश्ते खुदा खाया किया, फरमाने हक ताला किया, शर्मे नबी खौफे खुदा, ये भी नहीं वो भी नहीं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह तबारक व ताला का दिया हुआ रिस्क खाकर अल्लाह तबारक व ताला ने हमें सेहत जैसी नियामत दी है। अगर ये सारी नियामतें रख कर के ये सारे नियामतें हमारे पर होते हुए भी अगर अल्लाह का हम इबादत ना करें, तो फिर यकीनन हमारी पकड़ होगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो अगर हमसे गुनाह सरजद हो गया है तो तौबा व इस्तिगफार करें, तौबा व इस्तिगफार करें, अपने आप को मायूस ना करें। मायूस होना मोमिन की सिफत नहीं है, मोमिन की शान नहीं है। मायूस ना हो, अगर आपने गुनाह कर दिया, अब अगर अल्लाह की बारगाह में आना चाहते हैं, तौबा करो, इस्तिगफार करो, अल्लाह की बारगाह में झुक जाओ। मैं आपको तौबा के हवाले से एक वाकिया सुना करके फिर अपनी तकरीर को समेट लूंगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, अगर हमसे जाने अनजाने में कोई गुनाह होकर है तो हम तौबा करें। तौबा के हवाले से जिसे पा गए कमला, तौबा करने वाला इंसान ऐसा है गोया कि उसने गुनाह ही नहीं किया। तौबा करके देखें, सच्ची तौबा करें, तौबा करके देखें, हमारी दिल दिमाग सब अलग हो जाएगा। फिर हमें हमारे अंदर इबादत करने का शौक व ज़ौक पैदा हो जाएगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया है, हम सबके इमाम इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला, हमारे इमाम कौन है, इमाम आजम अबू हनीफा, जिनकी हम तकलीद करते हैं वो है इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला। कौन का नाम एक ये भी है, हजरत नौमान बिन साबित रजी अल्लाह तआला। तो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि कल कयामत के दिन जब अल्लाह तबारक व तआला मुझसे पूछेगा कि तू क्या लाया है, तो मैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक को पेश कर दूंगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक जलीलुल कद्र आलिम दीन थे, अल्लाह के फरजीदा बंदे थे और बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं। लेकिन उनसे एक लफ्जिश होगी, एक खता हुई, उनसे लफ्जिश हुई। वो लफ्जिश यह थी कि उनको किसी लड़की से मोहब्बत हो गया और फिर वह लड़की कहीं मुलाकात के लिए हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक को बुलाई। उन्होंने गया और रात के शुरू से लेकर रात के आखिर तक उसने उस लड़की के इंतजार में खड़ा रहा, और जब फजर की अजान कानों तक टकराई तो अंदर से जमीन आवाज देता है, वो लड़की नहीं आई मिलने के लिए, किसी वजह से नहीं आ पाई। लेकिन जब फजर की अजान हुई, कानों तक अजान टकराई, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक कहते हैं कि मेरे अंदर से मेरा जमीर आवाज देता है, ऐ अब्दुल्लाह इब्न मुबारक, तू एक लड़की के खातिर, एक लड़की की मोहब्बत में पूरी रात खड़ा रहा, अगर ऐसी ही पूरी रात अल्लाह की इबादत करता, अल्लाह की बंदगी में गुजारता, तो तेरा क्या ही मकाम बुलंद होता, तेरा क्या ही मर्तबा होता। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक के दिल से यह आवाज आनी थी कि पलटे, मस्जिद के रुख करते हैं, तौबा करते हैं, सच्चे दिल से सारे गुनाहों से तौबा करते हैं और मस्जिद की तरफ रुख करते हैं, मस्जिद में जाते हैं, नमाज फज्र अदा करते हैं। नमाज फज्र अदा करने के बाद घर जाते हैं और घर जाने के बाद कुछ सामान लेते हैं और फिर घर से एजुकेशन सीखने के लिए निकल जाते हैं, इल्म हदीस सीखने के लिए निकल जाते हैं। और बस थोड़ी देर सफर किए ही थे कि सूरज निकल आया। सूरज निकल आने के बाद थोड़ी देर सफर किए थे कि गांव से एक बुजुर्ग निकले, वो बुजुर्ग भी हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक के साथ हो गए। साथ होने के बाद दोनों गुफ्तगू करते करते जा रहे हैं, जाने के बाद थोड़ी देर सफर किए, क्या कहीं एक मोड़ आया,
इधर उनको अलग जाना था, इनको अलग तरफ जाना था, वहां से दोनों अलग होते हैं। इतने में रास्ते में क्या होता है कि जब सूरज की किरणें निकलती है तो हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक भी हैं और वो बुजुर्ग भी हैं, दोनों के सरों पर एक बादल साया कर दिया, धूप से बचाने के लिए एक बादल आया। तो बुजुर्ग समझते हैं कि मेरी नेकी की वजह से, मेरी इबादत की वजह से यह बादल आया होगा, और हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक तो इस तरह किसी कहीं सोचे ही नहीं, क्योंकि उनको मालूम था उनकी रात कैसे गुजरा था। ये बुजुर्ग सोच रहे थे कि मेरी इबादत की वजह से, मेरी रियाजत की वजह से ये बादल साया किया हुआ है, जा रहे हैं। तब एक रास्ता आया अब्दुल्ला इब्न मुबारक दूसरी तरफ और बुजुर्ग दूसरी तरफ। वहां पर हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक जब दूसरी तरफ टर्न लिए, बुजुर्ग दूसरी तरफ गए, बुजुर्ग तब दूसरी तरफ गए तो उनको धूप लगने लगी। बुजुर्ग के ऊपर देखा तो बादल मेरे साथ नहीं, नौजवान के साथ जा रहा, अब्दुल्ला इब्न मुबारक के साथ जा रहा है। बुजुर्ग ने आवाज दी, ए जवान रुक, तू कौन से ऐसा इबादत करता है, कौन सा इबादत करता है जिसकी वजह से बादल तुझे धूप से बचा रहा है? अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे धूप की गर्मी से इस बादल को भेज दिया है, तू कौन सा ऐसा इबादत करता है? हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रोने लगे, रोने लगे, बिगड़ाने लगे और कहने लगे, मैं कोई इबादत नहीं किया, मैं कल रात एक गुनाह से तौबा किया, मैं कल रात एक बहुत बड़ी गुनाह से तौबा कर लिया है, सच्ची तौबा कर लिया है, बस इसी तौबा की बरकत है, इस तौबा की मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने यह सुना दिया कि ऐ अब्दुल्ला इब्न मुबारक तेरी तौबा कबूल हो गई, इसीलिए यह निशानी भेज दिया। फिर हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक कहते हैं कि ऐ इमाम आजम अबू हनीफा, जिस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी तौबा कबूल किया और दुनिया की गर्मी से, धूप से मुझे बचा लिया, मुझे उम्मीद है कि कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला मेरी तौबा की बरकत से मुझे जहन्नम से भी आजाद कर देगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहि सलातो व तस्लीम के प्यारे दीवानों, अजीज बच्चों और नौजवान साथियों, अगर हमसे किसी तरीके से भी जाने अनजाने में गुनाह सरजद हो गया है तो हम तौबा करें, तौबा इस्तगफार करें, अल्लाह तबारक व तआला हमारी तौबा को कबूल फरमाने वाला रहमान रहीम है, गफ्फार है, सत्तार है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब की तौबा इस्तगफार को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमाए और हम सब को इबादतों में दिल लगाने और इबादतें करने की तौफीक रफीक अता फरमाए, गुनाहों से हम सबको बाज रखे, गुनाहों की नफरत हम सबके दिलों में पैदा अता फरमाए। वाकिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।